इतना गलत कैसे हो सकता है भाई? आनंद जी अपना सेंटर शुरू किए री कोचिंग। आनंद जी ये चीटिंग है, प्रतिवाद ये साधन नहीं दिए, चीटिंग क्या बनना चाहते हो? हमारे तो ऐसे सबसे ज्यादा कंप्यूटर इंजीनियरिंग में है तो अबे भाई जी हरी भाई भाई वो करवाने नाम लगता क्या हो रहा है अब हरी भाई तो कभी हरी कभी हरी कभी गलत कैसे हो सकता है आनंद जी अपना सेटअप शुरू किए कोचिंग ये चीटिंग है Very good afternoon, everyone. You know, Jayanti ji, I had written down, may I request everyone to be seated, but as you can see, I think Anand ji, your presence had made everyone settle down much before. So thank you so much for that warm welcome to Shri Anand ji. It gives me immense pleasure to welcome you all to today's session. In the words of Edmund Hillary, people do not decide to become extraordinary. They decide to accomplish extraordinary things. And today, we have such an extraordinary person who has accomplished extraordinary things by his sheer passion, grit, determination, and will to do something greater for the greater cause of the society, particularly the underprivileged students. Shri Anand Kumar is an Indian mathematician and journalist who was born and raised in Patna, Bihar. While studying in a Hindi medium government college, Shri Anand found his love for mathematics. From forming the maths club called the Ramanujan School of Mathematics in his college, to taking 6-hour train journey to Varanasi to study at the Central Library, to working hard at night to support his family, Shri Anand Kumar's life is an inspiration for everyone who wants to work hard and achieve his or her dream. In 1994, he got selected for the Cambridge University for higher education, but did not proceed because at that time his financial status did not support the decision. And may I add, Anandji, that this decision, it is Cambridge laws, but a big, huge advantage for our country. And maybe God had some plan for you in mind. कि आप वहाँ ही जाकर आप हिंदुस्तान में रहे, भारत में रहे और आपने इतना इतना कुछ किया है. तो we are very grateful for that. In 2000, the students from underprivileged backgrounds came to him looking for IIT JEE tutorship, but couldn't manage the cost of coaching. This inspired Kumarji to begin the Super 30 program in 2002, which has now become a temple of learning. Since 2003, hundreds of brilliant students have achieved success under the program Super 30, guided and mentored by Shri Anandji. With a number of success stories, Anand Kumarji and Super 30 have been emphasizing that education is the only way people can find solutions to the pressing problems in the world. And it is not about the infrastructure and the resources. It is more about the will and determination to do so. Anandji, the country is proud of you. We at Fikki Ladies organization are extremely proud of you. All of us here are very proud of you. So thank you so much for being here today and sparing your valuable time. In conversation with Shri Anand Kumar, we have a very, very old past president, dynamic Vasli Bharat Rao. Thank you, Vasli. We welcome you. Vasli is the joint vice chairperson of the Shri Ram schools, which have been consistently rated as one of the top schools in India. Under the aegis of Shri Educare Limited, she has been instrumental in setting up the Shri Ram Millennium Schools and the Shri Ram Early Years Play School in the NCR region. She has also helped set up the Enhancing Early Education Program for Teacher Training. Vasli is on the governing board of Lady Shri Ram and Wellham Girls School in Dehradun. She is also on the board of SRF Foundation,
CAF India, Save the Children India, all of which work towards providing a better quality of life of the underprivileged of our country. Well done, Vasi, we're very proud of you. Vasi is the national president of FLO 2017-18 and Vice FLO Delhi in the year 2010-11. Gracing the dais alongside Anji and Vasvi, big round of applause to our 39th national president, Jayanti Rajan. Jayanti, thank you, we welcome you. Jayanti is an advisor in Dalmia Brothers Private Limited, one of the oldest and distinguished business houses of India. Besides business interests, Mrs. Dalmia is keenly involved in various activities. She is the founder chairperson of Four Steps, very close to her heart, may I add, a research, training and rehabilitation institute for persons with special need. She is the joint managing trustee of Sri Krishna Jamsthan Seva Sansthan Mathura, a temple of utmost historic and spiritual importance. May I now request Jayanti ji to felicitate Anand ji with a memento. I would like to invite Anuradha ji, our past president, to present a green certificate. Anuradha ji, we do not believe here at FLO, we do not give cut flowers to our speakers like gifts, but we give trees as mark of our contribution towards preserving the environment. We plant trees in your name through the website www.growtrees.com. Thank you so much, Anuradha. Thank you. I would like to invite our national president, Jayanti Dalmiaji, to give her welcome address. Okay, we forgot one shawl, Lanaji. Next time, I'll see you call in for winters in Delhi. Jayanti ji, could I invite you now? Thank you. Thank you so much, Pooja. मैं सोच रही हूँ मैं हिंदी में बोल देती हूँ. हाँ. सभी को यहाँ पर सादर नमस्कार मेरी तरफ से. श्री राधा कृष्णाय नमः. शुरू करने से पहले मैं राधा जी और कृष्ण जी के चरणों में नमन करती हूँ. विद्या के ऊपर एक छोटा सा श्लोक. न चोर चोरवम न च राज करी न भ्रातृ भाज्यम न च भारकारी व्ययम कृते वर्धत एव नित्यम विद्या धनम सर्वधन प्रधानम. जिसे कोई चोर चुरा नहीं सकता, राजा छीन नहीं सकता, भाइयों में जिसको बांटा नहीं जा सकता, जिसका बोझ नहीं लगता और जो खर्च करने से नित्य भरता है, इस तरह के ज्ञान का धन सचमुच सर्वश्रेष्ठ धन है और वो है विद्या का धन. जीवन का अर्थ अपनी प्रतिभा को खोजना है. जीवन का उद्देश्य इसे दूसरों को देना है. मैं 20वीं शताब्दी के सबसे प्रभावशाली कलाकारों में से एक पाब्लो पिकासो के इन प्रसिद्ध शब्दों को दोहरा रही हूँ. यह युक्ति आज के हमारे वक्ता के जीवन और उद्देश्य को दर्शाने के लिए बिल्कुल सही बैठती है. ये आपके लिए आनंद जी दोनों श्लोक और ये उक्ति दोनों. सुपर 30 के सुपरमैन श्री आनंद कुमार जी का स्वागत करते हुए मुझे बेहद खुशी हो रही है. जब हम शिक्षा की बात करते हैं तो बुनियादी ढांचे, संसाधनों की उपलब्धता और पर्याप्त सुविधाओं
की बात करते हैं। श्री आनंद कुमार जी ने यह साबित किया है कि शिक्षा इन सब से परे है, यह सब इच्छा शक्ति के बारे में है और जहां चाहा है वहां रहा तो है ही। आनंद जी द्वारा वर्ष 2002 में शुरू किया गया सुपर 30 कोचिंग पटना में एक अनूठा शैक्षिक अभियान कार्यक्रम है। हर साल आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के 30 मेधावी छात्रों का चयन किया जाता है और उन्हें IIT प्रवेश परीक्षाओं के लिए प्रशिक्षित किया जाता है और वह भी बिल्कुल मुफ्त। इसका प्रभाव इतना दूरगामी रहा है कि अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने भी टाइम पत्रिका में सुपर 30 की खबर पढ़ने के बाद इस प्रयास की सराहना करने के लिए एक विशेष दूत भेजा था। अपने को सब पता ही है, आनंद कुमार की कहानी ने सुपर 30 नामक ऋतिक रोशन की फिल्म बनाने को भी प्रेरित किया है। आनंद जी मैं यह बताना चाहूंगी कि FLO सबसे पुराने और सबसे अधिक मान्यता प्राप्त कॉमर्स चेंबर्स में से एक है, जो पूरे भारत में स्थित 19 चैप्टरों में, मतलब 19 सिटीज में है और महिला उद्यमियों और पेशेवरों की जरूरतों को पूरा करता है और हमारा मुख्यालय दिल्ली है। 39 वर्ष पहले अस्तित्व में आने के बाद से फ्लो जेंडर समानता को बढ़ावा देने और महिलाओं को समाज में उनका सही स्थान दिलाने में मदद करने की काम कर रहा है। फ्लो में हम मानते हैं कि हर किसी की एक कहानी होती है, लेकिन ऐसी कहानियां जो हमारे दिलों को छूती है, हमारी सोच के दरवाजे खोलती है और हमें बताती है कि हमारी भावनाएं सशक्त हैं और उन्हें साझा किया जाना चाहिए। आनंद जी और सुपर 30 की कहानी एक आम आदमी की कहानी है जो अपने धैर्य, दृढ़ संकल्प और अकेले के प्रयासों से लोगों के जीवन में असाधारण अंतर पैदा करती है। जिसके पास सब कुछ है वह इतिहास नहीं बनाता, जो बार बार गिर के उठता है वही इतिहास बनाता है, यही आनंद जी मानते हैं और उनकी जीवन गाथा किसी काल्पनिक कथा से कम नहीं है। अपने जीवन में सभी बाधाओं के बावजूद आनंद जी ने अपना जीवन गरीबों और जरूरतमंदों की शैक्षिक जरूरतों के लिए समर्पित कर दिया है। यहाँ मैं विशेष रूप से इस तथ्य को उजागर करना चाहूंगी कि आनंद जी को MIT और हार्वर्ड द्वारा विभिन्न वार्ताओं के लिए आमंत्रित किया गया था और उन्होंने बिना किसी भेदभाव के शिक्षा प्रदान करने की आवश्यकता पर बल दिया था। मैं आपकी बात से पूरी तरह सहमत हूँ आनंद जी, हालांकि लोगों को शिक्षा में समानता के लिए संघर्ष करते देखा है वो तो आम बात है, लेकिन बहुत से लोग गुणवत्तापूर्ण शिक्षा में समानता को नहीं देखते हैं। आज हम आपके व्यक्तिगत और पेशेवर सफर के बारे में आपसे अधिक सुनने के लिए बहुत ही उत्सुक हैं। हमारे साथ हमारे पास्ट प्रेसिडेंट काशी भरतराम हैं, जो सत्र में मॉडरेटर हैं। काशी भरतराम के बारे में पूजा बता चुकी हैं, वो श्रीराम स्कूल के संयुक्त उपाध्यक्ष हैं और SRF फाउंडेशन के तहत चलते हैं। फ्लो की ओर से एक बार फिर मैं आपको आपका स्वागत करती हूँ और हमारे बीच उपस्थित होने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। धन्यवाद। थैंक यू सो मच जयंती। Without waiting any further, I hand over the floor to Vasi Bharatram to take the discussion forward. Thank you. Can you hear me? Thank you all. Jayanti, your Hindi is very impressive. Okay. So first off, I have to say that my Hindi is not so great. So I will be speaking in a combination of English and Hindi. I have already taken the permission of Anandji for that.
Namaskar, very warm welcome to all of you. I first connected with Anand Kumarji in 2019 when the movie Super 30 had just come out and had invited him to the Sriram schools. He had very kindly said yes, but unfortunately COVID hit and that was the end of that and we could not achieve that. So today is my lucky day. I am so happy to be here with you today, so happy to have this opportunity to speak to someone who is really a champion, a hero in my opinion. Somebody who is a champion of those children who have the ability, who have the desire and the dreams, but do not have the means to achieve those dreams. The super guru of the Super 30, Shri Anand Kumarji. Anand ji mathematician hai, jaise aap sab jante hain. So let's start with a short maths quiz. What is the significance of the numbers 19, 30, 422 and 510? Does anybody know? Can anybody hazard a guess? Of course, everything to do with Anand ji. Okay, so Super 30 is Super 30, of course, yes. So, 19 years ago, he initiated the Super 30 program. 19 saal ho gaye. 30 is the number of students that he takes into the program every year, even now. 510 is the number of students who have gone through the program, out of which I really deserve a big round of applause. 510 students from the most marginalized backgrounds have gone through this program absolutely free of cost, out of which 83% of them have made it to the most aspirational IITs. And we all know how difficult that is. So 422 students have made it to the IITs and the rest have made it to wonderful other institutions, like other great institutions of learning in our country. So Anand ji, bahut bahut badhai ho, amazing kaam kar rahe hain and we are also proud of that. So my first question that I will ask is, I think on most people's minds, ye jo movie Super 30 banayi hai aapke life story ke upar, usme kitna truth hai, how close is it to your life and usme kitna artistic license hai, pura movie masala dala hua hai, picture ko hit karne ke liye. सबसे पहले तो हम धन्यवाद देते हैं तमाम लोगों को, खास करके इस ऑर्गेनाइजेशन के जयंती जी को, वासी जी को, पूजा जी को और सभी लोग जो कई महीने से हमारे टच में थे. हम लोग एक डेट डिसाइड करना चाहते थे, चाय पर मिलना चाहते थे, बातचीत करना चाहते थे, तो बहुत अच्छा लग रहा है. और आज कहीं ना कहीं स्वामी विवेकानंद अगर कभी आसमान से, स्वर्ग से देख रहे होंगे तो बहुत खुश हो गए. उन्होंने कहा था आज से वर्षों वर्ष पहले कि आने वाला जो भारत होगा, हमारा देश होगा, वो महिलाओं का होगा और पिछड़े लोगों का. तो सुपर 30 से हम लोग जो हाशिए पर बैठे लोग हैं उनको आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं. आप लोग महिला लोग मिलकर एक बड़ा ऑर्गेनाइजेशन चलाकर दिखा रहे हैं कि हम सब समान हैं, इक्वालिटी का मैसेज दे रहे हैं, ये जरूर होना चाहिए. जहां तक फिल्म की बात रही तो हम आपसे पूछना चाहते हैं वासी जी, आपको कितना सच लगा, कितना झूठ लगा? मुझे तो पूरा ही सच लगा, एक्सेप्ट वो बसंती डोंट डांस इन फ्रंट ऑफ दीज डॉग्स. दरअसल में लगभग आप मान के चल सकते हैं कि 90% से ज्यादा चीजें सच ही थी, क्योंकि जब फिल्म बन रही थी तो एक से डेढ़ साल का फासला लंबा इसलिए लग गया क्योंकि हम लोग उसको ड्रामेटिक करने के लिए रोकते थे उन लोगों को, नहीं ऐसे मत करिए, ऐसे नहीं करिए. तो लोग करते थे नहीं ऐसे करेंगे. तो इस पर जब हम राइट दे रहे थे उन लोगों को फिल्म बनाने के लिए, डायरेक्टर्स को, प्रोड्यूसर्स को, तो उसमें क्लाउज था, ये कंडीशन डाले थे कि भाई जब फिल्म की स्क्रिप्ट लिखी जाएगी तो उसमें पूरा मेरा कंट्रोल रहेगा, पूरा नियंत्रण रहेगा, वरना हम लोग इसको
बाद में साइन नहीं करेंगे, अगर सिग्नेचर नहीं करेंगे, साइन नहीं करेंगे तो फिल्म रिलीज नहीं होगी। तो फिल्म बनने की खासियत क्या थी कि स्क्रिप्ट एक मोटा मोटी पहले उन लोगों ने तैयार किया। और अच्छा, हम कोई क्वेश्चन आंसर का मूड में बहुत नहीं, जो मन में आएगा बातचीत बताते हैं, बातचीत हम लोग कर बताए समझ लीजिए। तो फिल्म बनने की भी कहानी अपने आप में एक प्रेरणा देने वाली कहानी है। करीब आज से मोटा मोटी पकड़ लीजिए 10 साल पहले हमारे पास एक टेलीफोन आया मोबाइल पर कि मैं संजीव दत्ता बोल रहा हूँ, मैं आप पर एक फिल्म बनाना चाहता हूँ। तो मुझे लगा भाई तरह के मामूली टीचर पर मास्टर पर कौन आदमी फिल्म बनाएगा, मुझे लगता है कोई मजाक कर रहा है। उस समय क्लास जस्ट खत्म करके रिलैक्स हो रहे थे, तो बोले कि देखो भाई आप बाद में बात करिएगा। फिर दो तीन दिन बात की, फिर तीन चार दिन बाद, तो हम उतना इंटरेस्ट नहीं दिखाए, हमारी इतनी स्थिति नहीं थी कि हम बात करते हुए ठीक है। तब उन्होंने दिमाग लगाया और संजीव दत्ता से संजीव सेन बन के हमारे भाई को फोन किया, जो हमारा फिल्म में देखे हुए छोटा भाई परतों साथ देता है। कहा कि मैं संजीव सेन बोल रहा हूँ, टाइम्स ऑफ इंडिया का मैं रिपोर्टर हूँ, एक बहुत बड़ा कंक्लेव कर रहा हूँ एजुकेशन पर, इसके लिए मैं आपसे मिलने के लिए आना चाहता हूँ पटना। मेरा भाई बोला कि आज ये एजुकेशन की बात है, हमसे पूछा भैया ऐसी ऐसी बात है, बुला लीजिए भाई। तो दो लोग आए उससे, तो एक आदमी ने बोला कि भाई मैं हूँ अनुराग बासु। हम बोले कि अनुराग बासु आप हैं, आप मुझे जानते हैं? कि भाई हम आपको नहीं जानते। बहुत हड़बड़ा गए कि भाई आप नहीं जानते हैं। तो बोले कि आपके घर में गूगल वगैरह क्या है? हमने गूगल करके देखा तो फिर हमारी वाइफ जानती थी, सब लोग बोला कि अरे नहीं नहीं बहुत बड़े डायरेक्टर है। फिर हमको बैठा, एकदम मेरे फिल्मी था हमारे फिल्म बनने की निकाले। तो वो लोग आए बैठ गए, एक दिन बिताया पूरा हमारे 300 बच्चों के साथ, खाना खाया, लिखा बहुत सारी चीजों को, बच्चों से बात की, उसकी इस तरह से हॉस्टल में रहते वहां उनसे जाके मुलाकात की, बहुत क्लास देखा। और फिर देर रात गए, आए थे करीब 11 बजे, गए 9-10 बजे रात को, चले गए वो लोग। फिर फिल्म बनेगी ऐसा कह के उन लोग चले गए। एक दो बार फोन भी आया अनुराग बासु का, लेकिन पता नहीं क्यों उनका फिर इंटरेस्ट लूज कर गया। बाद में पता चला कि उन्होंने बताया कि भाई एक टीचर है जो देहाती बैकग्राउंड का टीचर है, उस पर फिल्म बनेगी तो शायद घाटे का सौदा हो जाए। तो फिर उन्होंने जग्गा जासूस वगैरह बना के अपने आगे। लेकिन अब देखिए कहानी की, जो फिल्म के राइटर थे, जो स्क्रिप्ट लिख रहे थे, संजीव दत्ता बहुत अच्छे आदमी थे, तो उन्होंने कहा कि नहीं हम फिल्म लिखेंगे। फिर हम उनको एक बार फोन किया कि भाई क्या हुआ फिल्म, एक अचानक एक दो बार याद आई, घर में चर्चा हुई, पूछिए क्या हुआ फिल्म का। पूछा तो बोले कि अरे भाई हमारे पास कुछ जवाब नहीं है, जो दो तीन लोगों से दिखाया तो उतना इंटरेस्ट नहीं दिखाया, बिकेगी कहाँ की, जब होगा तो कह गया। सोचिए कि हम लोग बात को भुला गए। जीवन में बहुत सारी ऐसी चीजें होती है जो लगता है कि बड़ा हो रहा है, कुछ बड़ा आने वाला है, कोई सफलता मिलने वाली है, बड़ा सक्सेस मिलेगा, हम अपने एक्सपीरियंस के आधार पर कह रहे हैं कुछ अच्छा होगा, लेकिन खत्म हो जाता है। लेकिन उस स्थिति में अगर हम लोग धैर्य को, पेशेंस को लूज कर देते हैं, अपने आप को तोड़ देते हैं, तो बातें खत्म हो गई। सोचे चलो कभी बनेगा, देखेगा आगे जीवन में बढ़ गए। फिर उनका फोन आया 2015-16 के आसपास, आनंद जी कैसे हैं आप? अरे बहुत अच्छे हैं भाई, तो बड़ा अच्छा है, एक आदमी फंसा है, फिल्म बनाएगा ऐसी तो। तो हम कह रहे ऐसा कोई फंसाने की जरूरत नहीं है, अगर भाई बना रहा है तो अच्छी बात, तो बॉम्बे आप आइए, रहना खाना पीना सब फ्री, आप आइए हम मिलवाते हैं। तो एक छोटा प्रोड्यूसर से उन्होंने मिलवाया, उसने मेरी कहानी के लिए एग्रीमेंट किया। हम आज बता रहे पूरी कहानी बहुत मन से। तो एग्रीमेंट जब किया तो हमने साइन कर दिया 1.5 साल के लिए। उसमें जो जो शर्त था कि भाई स्टार बड़ा होना चाहिए, क्योंकि हमारी हमेशा सोच रहती है दोस्तों की सोच बड़ी होनी चाहिए, तो वो छोटे छोटे भी आर्टिस्ट थे, तो हम लेकिन नहीं फिल्म बनेगी तो अच्छे ही स्टार से बनेगी, तो हमने वो भी एक कंडीशन रखा था। तो समय बीतते गया, 1.5 साल बीत गया, तो जब समय बढ़िया आता है तो बहुत अच्छा आता है। हम
नाम नहीं बताना चाहेंगे, तीन बड़े बड़े स्टार उस समय, कहिए कि ऋतिक रोशन से उनका ज्यादा नाम था, वो तीनों अप्रोच किए। डेढ़ साल जैसी एग्रीमेंट खत्म हुआ, फिल्म इंडस्ट्री में चर्चा होगी एक ऐसे टीचर की कहानी, तीनों ने अप्रोच किया। अब देश के सबसे बड़े ताकतवर आदमी के यहां से हमारे पास फोन आया कि फलना फलना आदमी से फिल्म बनवाइए, लेकिन फिर भी हम सोचे कि भाई फिल्म इनकी हिट जा रही है, सब अच्छा हो रहा, बनाना चाहिए, लेकिन बहुत हम कंफ्यूज कर गए। सब लोगों से पूछते थे कि भाई हमारी भूमिका में कौन अच्छे होंगे, ऋतिक रोशन को कोई नहीं बोलता था कि भाई वो तो ग्रीक गॉड है, स्मार्ट है, आप देहाती मास्टर है। लेकिन जब उनसे मुलाकात हुई ऋतिक जी से, तो उन्होंने बोला कि अरे आपको उतारना पड़ते पर बहुत मुश्किल है, डेढ़ साल तो लगेगा आनंद कुमार बनने में। तब मुझे लगा कि आदमी मेहनत करने के लिए तैयार है, जो मेहनती है उसको सफलता मिलती है। तब हमने हाँ कही, फिर स्क्रिप्ट का काम चला, फिर धीरे धीरे करते करते फिल्म आई। ग्रोइंग अप कुछ इंसिडेंट्स हुए, कुछ बहुत प्रभावित करने वाले लोग आए जिन्होंने आपका आकार बनाया, यू आर व्हाट यू आर टुडे बिकॉज़ ऑफ देम, कुछ बताएंगे उनके बारे में? वासी जी ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। हमने देखा जीवन में कि हम लोग परेशान रहते हैं, मिडिल क्लास के लोग रहते हैं, अपर मिडिल क्लास के परिवार में भी लोग रहते हैं, कि बच्चा को तालीम अच्छी मिलनी चाहिए, बहुत जरूरी है पढ़ना लिखना, हार्वर्ड जाए, कैम्ब्रिज जाए, मैनेजमेंट सीखे, लेकिन वो सारा फेल है। सबसे बड़ा जो है ना वो जीवन का अनुभव है, हम कितना संघर्ष करते हैं, कितना स्ट्रगल करते हैं, ये बहुत जरूरी है। तो हमारे पिताजी, सबके पिताजी बहुत पूजनीय होते हैं, रिस्पेक्टेड होते हैं, अभी देखिए कि जयंती जी के भी माता पिताजी आए, तो सब सम्मान योग्य होते हैं, लेकिन खासकर हमारे पिताजी का प्रभाव हमारे जीवन पर बहुत पड़ा। वो शुरू से आप देखे कि पोस्टल डिपार्टमेंट में लो पेड एम्प्लॉई थे, लेकिन उनकी सोच बड़ी थी, गांव देहात से आए थे, लेकिन बोलते थे कि देख बेटा हमेशा कोई काम करो ना तो उसको सबसे बढ़िया तरीके से करो और सबसे अलग करके दिखाओ। दूसरी बात याद रखना कि कभी हिम्मत मत हारना, दिल में जो आए उसको करते रहना, थकना रुकना मत। हो सके कि तुमको पढ़ाते पढ़ाते मेरा मकान जो छोटा सा बिक जाए, हमारे पास जो घड़ी साइकिल है सब बिक जाए, लेकिन तुम पढ़ना अंतिम पढ़ाई पढ़ना, कभी सोचना मत, जितना ज्ञान अर्जन करना। और देखो दो ही चीज काम आता है बेटा, पढ़ाई लिखाई सब बेकार है, क्या काम आता है पिताजी, एक गुड बिहेवियर, कि तुम कितना अच्छा व्यवहार रखते हो, और दूसरा तुम कितना अधिक परिश्रम करते हो। और याद रखना बेटा कि पढ़ाई हमेशा मेहनत से होती है, परिश्रम से होती है, पैसे से नहीं। अगर पैसे से पढ़ाई होती तो हर अमीर का बेटा पढ़ के विद्वान हो जाता, इसलिए पढ़ाई मेहनत से होती है। तो इन बातों को हमारे जीवन को बहुत प्रभावित किया इनकी ये बात। और पिताजी हमारे एक अच्छे दोस्त जैसे थे, हमेशा बात करते थे, हर तरह का बात करते थे। तो कम उम्र में ही बड़े लोगों की बात, बड़ी लोगों की समस्याएं, जातिवाद, संप्रदायवाद, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिक्स, सब चीज बात करते थे, उसका बड़ा फायदा हुआ। तो पिताजी भी सिखाते थे कि देखो भाई तुम जहां भी जाओ जैसे भी जाओ अपनी ताकत पर, तो फायदा हुआ। भी एक एग्जांपल दे रहे हम पर, आप फिल्म में देखे एक हमले हुए हैं, कई हमले हुए, आज भी हमारे पास कमांडो है और सुरक्षा के लिए बिहार पुलिस का, हम अपने ऑनरेबल सीएम नीतीश कुमार जी का थैंक्स बोलना चाहते हैं, कई साल से उन्होंने तो प्रोटेक्शन में वहां लाइफ में, यहाँ फ्री है दिल्ली में, और प्रोटेक्शन में। तो लेकिन फर्क समझिएगा कि अब मेरा बेटा है सेवेंथ में पढ़ता है, तो वो कभी कभी साइकिल चलाते हुए घूमता था अगल बगल घर का, लेकिन साइकिल चला के बहुत दूर चला गया और बाल कटा के अपना हेयर कटिंग करा के चलाया। तो भाई बहुत डर गए कि भाई हमेशा बॉडीगार्ड के साथ जाता था, आज अकेले चला गया, कोई ठग लेगा, कोई कुछ हो जाएगा, बहुत डर गए। अभी छोड़ दीजिए, हमारे पिताजी सिखाते थे स्ट्रगल करते, धक्का लगेगा, कोई मिलेगा, कुछ होगा, देखा जाएगा।
वो समझाए वाइफ को, वाइफ समझ गई, तो अब इधर सातवीं कक्षा में बहुत काम वो अपने करता है। तो कहने का मेरा मकसद है कि हम अपने पिताजी के सिखाए बातों को कि व्यवहारिक बनो, प्रैक्टिकल बनो और दुनिया को समझने का प्रयास करो, दूसरे के स्वभाव को समझने का प्रयास करो, इससे मुझे बहुत लाभ। आपके पिताजी बहुत अच्छी और अच्छी बातें भी बताते थे ना, जैसे कि पढ़ाई बांटने से बढ़ती है, एंड ऑल्सो कि राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, राजा वही बनेगा जो काबिल होगा। इज ऑल वेरी इंस्पायरिंग थिंग्स दैट जो जो सुनते हुए आप बड़े हुए हैं। जयंती, सर आपने पिताजी के बारे में तो बताया, मेरा नाम भी जयंती है और आपके जीवन में भी आपकी माता जी का नाम जयंती देवी है और वो और आपके भाई प्रणव आपके साथ काफ़ी खड़े रहते हैं, आपके मिशन को का समर्थन करते हैं, तो आपकी माता जी का क्या स्थान है आपके जीवन में? माता जी का बहुत अच्छा स्थान है। दरअसल में क्या हुआ कि माता जी के पास जीवन का वैसा कोई फिलॉसफी नहीं था फ्रेंकली, लेकिन वो बस सपोर्ट करती। तो जो माँ होती है ना उसका एक अलग फिलॉसफी होता है, वो कुछ सिखाती नहीं है, एक ऐसा प्रेम है ना कि बच्चा अपने आप उस प्रेम में पलते हुए बहुत ताकत महसूस करता है, सुरक्षा महसूस करता है। तो चीजों को महसूस करने का हमने हमें मौका मिला। और सबसे बड़ी बात कि जैसे पिताजी का सडन डेथ हुआ, जैसे फिल्म में देखा है ऑलमोस्ट वैसे डेथ हुआ, वही 23 अगस्त के महीने में काफी बारिश थी, जल जमाव जैसा दिखाया ऑलमोस्ट वैसा। तो वैसा सडन डेथ कि 5 सेकंड पहले हम लोग नहीं सोचे थे, 2 सेकंड नहीं पहले सोचे थे कि हमारे पिताजी भी इस दुनिया में नहीं रहेंगे, अचानक क्राइसिस आ गया, दुनिया से कुचल गए। वैसे हालात में कोई भी गरीब तबका का आदमी सोचता है कि पिताजी के जगह पर जो गवर्नमेंट जॉब दे रही हो कर, लेकिन हमारी माता जी श्रीमती जयंती देवी कभी दबाव नहीं करता कि बेटा जो मन अब कर, यानी जो आपका मन है करो, पिताजी जो चाहते थे करो, तुम्हारी जो इच्छा है करो, उसके लिए मैं पापड़ बनाऊंगी तो और तुम उसको बेचना, हम लोग दाल रोटी चला लेंगे, लेकिन बिना मन का काम दबाव का काम नहीं करो। हालांकि ऑफिस वाले बहुत प्रेशर देते थे कि यार खाओगे कहां से, कर लो नौकरी, तुम 2 घंटा आके काम करना, 1 घंटा चले जाना हाजिरी बना के, तुम अपना पढ़ाई करना, बहुत मानते थे लोग पिताजी के ऑफिस में। लेकिन माता जी कहती नहीं, स्ट्रगल करो। तो माता जी ने साथ दिया, सुपर 30 शुरू किए तो साथ दिया, आज भी कोई फंक्शन हो कुछ भी हो या सुपर 30 के बच्चे आ जाए तो खाना बनाने से लेके सब, अब बुजुर्ग हो गए तो हम भी उन पर दबाव नहीं डालना चाहते पिछले 2-3 सालों में, तो देख रेख करती है, लेकिन शुरुआती दौर में लगभग 10-12 साल तक तो खुद खाना बनाए। तो उनका बड़ा मैंने सहयोग है और मेरा भाई का तो जितना दिखाएगा फिल्म में उससे भी ज्यादा सहयोग है, बेचारा लगा रहता है बिना नाम बिना प्रचार बिना किसी के, चुपचाप साथ देता रहता। तो ये भी एक सीखने वाली बात है कि एक सक्सेस के लिए किसी मॉडल को किसी प्रोजेक्ट को सक्सेस के लिए फैमिली सपोर्ट का भी होना बहुत जरूरी है। ये नंबर 30 ये आपने क्यों चूज करा? ये संयोग था, ऐसा नहीं था कि हमने कोई प्लान नहीं किया। लेकिन दुनिया में 2 चीजें आज एक और बता रहे वासी जी, आप मेरा कितना यूट्यूब पर जहां कहां वीडियो देखिएगा, इतना अच्छा प्रोग्राम शायद कहीं हुआ, इतना मजा आ रहा है। बहुत बड़े बड़े जर्नलिस्ट रहते हैं, सवाल पूछते तो बड़ा थोड़ा सा वो प्रेशर टाइप का ड्रामा टाइप का लगता है, बड़ा स्वाभाविक लगता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी। तो ये 30 बच्चों के चुनने की जो कहानी है, तो जीवन में देखिए 2 चीजें, आदमी दिल से मेहनत करता, अब यहाँ कई बच्चे भी है स्टूडेंट उनको बता रहे, मेहनत करता है पूरी ताकत लगाता है तो अपने आप एक सिस्टम डेवलप हो जाता है, अपने आप रास्ते निकलते जाते हैं। तो हमारे जीवन में भी ऐसा हुआ, हमने कभी नहीं सोचा था कि सुपर 30 एक प्रोग्राम चला रहे, हमारा तो नाम भी नहीं था सुपर 30। फिल्म में आप देखो कहीं एक बार भी सुपर 30 वर्ड का यूज नहीं,
तो सच दिखाया। हुआ क्या कि हम लोग सोचे भाई कुछ बच्चे जो प्रिविलेज नहीं है, अंडर प्रिविलेज, उनको घर पर रखो, पढ़ाओ लिखाओ, पढ़ाने लगे। तो हम लोग देखे कि राशन पानी खाना पीना बड़ा मुश्किल से, भाई बोला कि हम लोग 30 बच्चों का ही जुटा सकते, उससे ज्यादा हम लोग नहीं जुटा सकते, रखेंगे कहाँ, उनकी जिम्मेवारी। हम लोग पहले तो 20 सोच रहे थे, 25, क्योंकि चलो 30 देखते हैं। तो 30 रखा, रिजल्ट आया उसका, बढ़िया रिजल्ट आया, सब लोग खुश हुए। हमारी माँ बोली बहुत अच्छे बच्चे, एकदम सुपर है बच्चे। फिर अगले बार, अगले साल रिजल्ट आया, तब भी कोई नाम नहीं, वाह 300 बच्चे अच्छे, क्या सुपर 30 बच्चा है, तो सुपर 30 नाम हो गया। तीसरे साल में हमने नाम उसका रखा सुपर 30। तो जो पैसे का लिमिटेशंस था, जो सुविधाएं थी, उसके आधार पर ऐसा काम करता था, ऐसा काम। सो आई एम श्योर यू ऑल नो, बट द फर्स्ट बैच, सेकंड बैच, 30 आउट ऑफ 30 चिल्ड्रन गॉट इनटू आईआईटी इन द फर्स्ट गो, रियली अमेजिंग। आपकी माता जी, आपके भाई, घर पे रखा, पढ़ाया, लिखाया, हर एक सुविधा जो आप दे सकते थे दी, सो हैट्स ऑफ। आपके जो स्कूल है, जो कोचिंग सेंटर है, उसे टाइम्स मैगजीन, न्यूज़वीक मैगजीन ने सब ने बोला है कि बहुत ही इनोवेटिव तरीका है पढ़ाने का, एंड देयर इज समथिंग दैट यू आर डूइंग दैट अदर पीपल आर नॉट एबल टू डू। तो आप आई नो आपकी एक, आपने अपने बच्चों को हमेशा ये बताया था कि हर एक चीज में पढ़ाई ढूंढो, कुछ भी हो, कहीं भी हो, हर एक चीज में पढ़ाई ढूंढो। तो आप हमें कुछ उदाहरण दे सकते हैं कि आपने क्या लाइफ एग्जांपल से उनको पढ़ाया? उदाहरण देना एक क्या बताया कि बहुत आसान भी है। कोई भी दुनिया का चैप्टर जो भी सिलेबस में था, 11th का, 12th का, जेईई मेन का, एडवांस का, हर चैप्टर को हमने कहानियों में ढाल के, एग्जाम्पल्स में ढाल के उसको पढ़ाने का, कोई एग्जाम्पल लिया कि जैसे देखो एक बार हम आ रहे थे तो आने वक्त हमारी गाड़ी खराब हो गई, यहाँ तक पहुंचे तो घटनाएं कैसे कैसे घटी, कितने देर में कितना किलोमीटर तय किया, कितना डिस्टेंस कवर किया, उस पर पूरा कैलकुलस समझा दिया। तो बहुत सारी चीजें जो हम अपने जीवन में घटनाएं घटती उससे रिलेट करके हम बच्चों को पढ़ाने का प्रयास करते हैं। और सच बताइए कि अगर कोई बच्चा मिलता है या कोई आदमी मिलता है, तो जैसे आप लोग जैसे लोग हैं जो जानते हैं, फिल्म पहले से भी जानते थे, थोड़ा फिल्म देख के भी जानते, तो मिलते बोलते वाह आनंद कुमार जी आपने बहुत अच्छा काम किया, लोगों की जिंदगियां बदल दी, तो सुनते तो थोड़ा अच्छा लगता है, सुकून लगता है। ये सबसे अच्छा कब लगता है वासी जी को बताएं कि जब कोई एयरपोर्ट पर या कहीं पर कोई बच्चा मिलता है और वो कहता है कि जिंदगी मेरी बदल गई, नहीं वो कहता हाँ सर क्या मैथ पढ़ाते थे, ग्राफ से जो कैलकुलस पढ़ाते थे आज भी याद है, 12 साल हो गया, अभी मेरा एक कलीग का बच्चा था, वो पूछा सवाल तुरंत बता दिया, वो हड़बड़ा गया, क्या बात है, कैसे आप बताए थे परमुटेशन कॉम्बिनेशन, बातों बातों में बिना चौक उठाए, बिना पेन उठाए पढ़ना सिखाए थे, वाह क्या बात है। तो सबसे ज्यादा एक शिक्षक के लिए खुशी की बात है, जो पढ़े वो जेन्युइनली समझ के पढ़े, खाली एग्जाम्स के लिए नहीं पढ़े, दैट्स वंडरफुल। सो इसी से एक और बात होती है, आप मैथमेटिशियन हैं, आपने कहीं किसी इंटरव्यू में बोला है कि मैथ्स इज अ फीलिंग, मैथ्स इज नॉट अ सब्जेक्ट बट मैथ्स इज अ फीलिंग। मेरे लिए तो ये बहुत ही स्कैरी फीलिंग है एंड बहुत सारे बच्चों के लिए भी अनफॉर्चुनेटली ये स्कैरी फीलिंग है। तो आप कैसे मैथ्स के बारे में क्या बता सकते हैं ताकि बच्चों के मन से ये भय चला जाए? देखिए क्या होता है कि एकदम फर्ज करिए जितने लोग बैठे हो, अगर हम लोग अचानक तीनों कोई जैपनीज लैंग्वेज में बात करने लगे तो आपको धीरे धीरे 5-10-20 मिनट में इंटरेस्ट एकदम खत्म हो जाएगा, यो क्या बोल रहा है, नहीं वो थोड़ा बहुत कॉमन सेंस लगा के समझ सकते कि अच्छा ये सोशल वर्कर है, एजुकेटर है, लगता है ऐसे बोला, सब लोग हंसे तो आप भी उसका चेहरा देख के हंस दीजिएगा, वो लगता है हंसने की जरूरत है, सब सीरियस हो गया, आप भी सीरियस हो गए, क्यों? क्योंकि मजा नहीं आएगा, क्योंकि हम लोग समझते मैथमेटिक्स से इंटरेस्ट कब लूज होता है, जब बच्चों को चीजें समझ में आनी बंद हो जाती है। और आनी बंद कब हो जाती है,
जब उसको समझाया नहीं रटाने जाए जाने लगता। अब जैसे मान लीजिए छोटा सा 28-29 को ऐड करो, छोटा बच्चा बेचारा प्यारा प्यारा बच्चा, तो 9 और 8 अच्छा 17 लगता है, अच्छा 17 7, बाकी जो 1 बचा उसको अगले कॉलम में वो जोड़ रहा है, ऐड कर रहा है, क्यों कर रहा है उसको पता नहीं है बेचारे को। 88 58 कुछ भी है, 2-3 डिजिट का मल्टीप्लीकेशन, तो पहला डिजिट से मल्टीप्लाई किया लिखा, फिर दूसरा डिजिट से आते एक कॉलम छोड़ा, फिर अगला डिजिट एक अभी खटखट खटखट जोड़ दिया, ऐड कर दिया, वो मल्टीप्लीकेशन को रट लिया बेचारा। वो क्यों ऐसा करने से नंबर मल्टीप्लाई होते वो जानता ही नहीं। छोटे छोटे बच्चों से जब मुलाकात होती है तो कोई भी बताता है कि पूछते अच्छा बताओ एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, बताता है एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, बताता है, उससे पूछते कि एरिया क्या होता है तो नहीं बताता। तो उसको सबसे पहले हम लोग एरिया समझाते कि एरिया का मतलब क्या होता है, फिर कि एरिया ऑफ ट्रायंगल कैसे होता है, हाफ इंटू बेस इंटू हाइट कैसे होता है, तो हो सके नहीं बता, ज्यादातर बच्चा नहीं बताता, तो उसको बताते हैं एरिया ऑफ रेक्टेंगल बना के उसी का हाफ होता है। फिर पूछते हैं अच्छा बताओ एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, तो भी नहीं बताता, एरिया ऑफ स्क्वायर साइड का स्क्वायर ये भी नहीं जानता, जानता है लेकिन कैसे, उसको एरिया क्या होता है उसका निकालने का कॉन्सेप्ट क्या हुआ, करते करते डेवलप करते करते ट्रेपेजियम से लेके पेंटागन हेक्सागन पॉलीगन किसी का भी एरिया निकालने के लिए बताता, समझ जाता है, फिर उसके सवाल को बनाने में मजा आता है, चैलेंज लगता है, अच्छा लगता है। आज का नया बच्चा क्लासिकल म्यूजिक में जैसे आ होता है भाग जाता है। हम लोगों को कम से कम अच्छे श्रोता जरूर है क्लासिकल म्यूजिक के, सुनते हैं क्योंकि समझते हैं कि क्या स्वर है, क्या ताल है, लय है, दादरा है, गहरवा है, तीन ताल है, हम उस संगीत में भी इंटरेस्ट है, ये सब चीजों को समझने से सुनने में मजा आता है, नहीं तो बेकार लगता है, बोरियत महसूस होती है। तो मैथमेटिक्स समझाने वाला अच्छा से रहना चाहिए, पढ़ाने वाला नहीं। तो मेरे कहने का मतलब कि अगर मैथमेटिक्स अच्छे टीचर समझाते हैं उसको बहुत गहरे में जाके हाउ एंड व्हाई के साथ, तो बच्चों को इंटरेस्ट आ जाना बहुत स्वाभाविक है, बहुत नेचुरल है। वेरी नाइस, आपने टीचर ट्रेनिंग सोची है? कभी कभी मौका मिलता है तो करते, उसमें भी मजा आता है। I think that's a very good line for you to get into. सर गणित, मतलब गणित मेरा एक स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट रहा है, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट या अकाउंटेंट कुछ नहीं पढ़ी हूँ, पर 3 साल मैंने फ्लो में भी आई वॉज नेशनल ट्रेजरर 3 साल तक, ऑफकोर्स पूनम का साथ था उस कारण मैं कर पाई, पर समहाउ फिगर्स समझ में आते हैं तो इसलिए मैं समझ सकती हूँ। और रोजमर्रा की जिंदगी में अभी मेरा पोता छोटा है 4 साल का, मैं देखती हूँ कि मेरा बेटा जो है, और मेरे बेटा और बहू दोनों, वो काफी रोजमर्रा की जिंदगी से उसको चीजों की एग्जांपल दे दे के पढ़ाते हैं, वो बुकिश नॉलेज इतना नहीं करते उसके साथ, तो शायद इसीलिए जो आप कह रहे हैं मैं और जाके उनको बोलूंगी कि इस तरह का काम करिए। और सर यहाँ मैं फ्लो की तरफ से आपसे बात करना चाहती हूँ कि फ्लो में हमारा मकसद है महिलाओं को सशक्त बनाना, और जानना चाहूंगी कि कितनी लड़कियां सुपर 30 का हिस्सा रही हैं, आपने जितने बच्चों को पढ़ाया है उसमें कितनी लड़कियां। दरअसल में आज भी जाइएगा बिहार जैसे जगहों पर जहाँ पढ़ने की इजाजत मिल रही बच्चियों को, यही बहुत बड़ी बात है। अब बच्ची को इजाजत मिलती है और उसमें भी गरीब घर की बच्ची है, निर्धन परिवार की बच्ची है, तो माता पिता चाहते हैं कि भाई टीचर बन जाए, थोड़ा और मिडिल क्लास है तो चाहते हैं कि डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बने, इसके लिए तो बहुत कम लोग सोचते हैं, उसमें भी IIT, लेकिन फिर भी हर साल 2-3 बच्ची एवरेज रहे। एक आध साल ऐसा हुआ कि एक बच्ची दो बच्ची भी मिलना मुश्किल हो गया उस बैकग्राउंड से आने वाली बच्ची, तो फिर भी हम लोग थोड़ा बहुत एक दो मार्क्स कम भी रहता है तो उसको जगह इसलिए देते हैं कि चलो बच्ची का 4 मार्क्स 5 मार्क्स 10 मार्क्स भी कम रहा तब भी रखने पर वो बच्ची कभी फेल नहीं होती, बड़ा सिंसियर होती है, वो अपना रास्ता बनाते बनाते पहुंच जाती है। भटकाव सबसे ज्यादा बच्चों में होता है,
बच्चियों को पढ़ाने का फायदा बहुत है समाज में, कितना फायदा आप लोग कई बार कई लोगों से सुने होंगे, लेकिन पढ़ी लिखी महिलाओं से एक जो नॉर्मल हमारा भारतीय समाज है उसमें बहुत फायदा है। हम जब होश संभाले तो हमारी दादी चाय बना के दे देती थी कि ला बेटा पिए चाय, पानी पानी कोई लाके पानी दे दिया, माता जी दे दिए, छोटे भाई थे हमारे चचेरे छोटे भाई थे वो सब लोग करता था, तो चाय पानी के लिए भी हम आश्रित रहते थे घर पर। शादी हमारी होगी, वाइफ हमारी आईआईटी से पढ़ी हुई सॉफ्टवेयर इंजीनियर, हम बोले कि भाई बड़ा आज पढ़ाते पढ़ाते थक गए चाय बनाइए, बोले भाई हम भी बहुत थक गए हैं आप चाय बनाइए। इस जमाने हम बोले कि देखिए भाई आज तक हम चाय बनाए ही नहीं, तो बोले कि भाई तो हमारे पिताजी प्रोफेसर तो भी कभी नहीं चाय बनवाए, अब आपको बनाना पड़ेगा, आजकल खाना भी बना देते हैं। तो और सोच बदलती, हमारी सोच बदली, मतलब जो पहले भी हम लोग महिलाओं के लिए उनके अधिकार के लिए बात करते थे, लेकिन बहुत सोच बदली। और हमारे जो बच्चे हैं घर में छोटे छोटे हमारे भाई और अगल बगल के, उनकी भी सोच बदलती है, और महिलाओं को पूरी ताकत देनी चाहिए, अधिकार देना चाहिए, उनका हक हमारे हक से ज्यादा इम्पोर्टेंट है ऐसा समझना चाहिए। तो पढ़ाई से बहुत फायदा है, इसलिए हम लोग प्रयास करते हैं आपके, हम हर जवाब को थोड़ा लंबा दे रहे हैं क्योंकि टीचर आदमी हर चीज को बड़ा डिटेल में बोल रहा है, तो कभी कभी वही बोलते हैं भाई बात जो है बताइए ना आप इतना लंबा करेंगे। तो एक दो महिला बच्ची रहती है। तो आप कोई विशेष प्रयास कर रहे हैं कि लड़कियां आपके सेंटर में आए ज्यादा? एकदम एकदम, हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग जो भी वैसे माता पिता आते हैं थोड़ा कंफ्यूज रहते हैं कि हम बच्ची को भेजना चाहिए नहीं, सुरक्षित होगी, लोग को कन्विंस करते हैं, हम अपने भाई को उनके घर भेजते हैं, समझा। कितनी लड़कियां अभी तक आप टोटल में कर चुके हैं? अब मान लीजिए कि कम से कम 50 बच्ची तो होगी, 40 से 50 के बीच में तो होगी। नॉट बैड, काफी अच्छा है, स्पेशली बिहार उस तरफ या कहीं अच्छी अच्छी जगह पर है। अभी एक बच्ची है, उनके पिताजी ऑटो चलाते थे, निधि झा बनारस की रहने वाली एक बच्ची है, अभी वो L&T में काम करी IIT क्वालिफाई करने के बाद, और इतना अच्छा परफॉर्म की कि उस पर एक फ्रेंच फिल्म बन गई, और वो फिल्म सुनिए, वो फिल्म का जब प्रीमियर होता पेरिस में, तो हमारे भाई साहब को बुलाया गया, छोटा भाई को, और निधि उनके मदर फादर सबको बुलाया गया। एक दिन पहले हम लोग पेरिस पहुंच गए, शाम को घूम रहे थे, कई जगहों पर पोस्टर बैनर में निधि के फोटो को देखा, तो एक टीचर के लिए इससे खुशी की बात और क्या होगी। शिवांगी गुप्ता के फादर अखबार बेच बेच के स्टेशन पर कानपुर में दाल रोटी चलाते थे अपने, तो उनकी बच्ची भी साथ देती थी, 2-3 घंटा बेचती थी और पढ़ती भी थी। सोची वो अपना से स्ट्रगल करके बच्ची आई हमारे घर में, रही 2 साल, और फिर IIT रुड़की से पास आउट होके आज बहुत अच्छी नौकरी कर रही है। तो बहुत बच्ची है, वर्मा है बच्ची, बहुत छोटी सी बच्ची है, और वो बहुत अभी तो बड़ी हो गई, प्यारी बच्ची, अभी मिनीसोटा में वो केमिस्ट्री से PhD कर रही है, IIT बॉम्बे से पास आउट, बहुत अच्छी अच्छी। बहुत अच्छा लगा सुन के, and I hope ये शिवांगी और ये जो लड़कियां हैं और सबको मार्गदर्शन दिखाएंगी और भी आएंगे आपके सुपरसिटी प्रोग्राम में। So आपकी बातों से ऐसे लग रहा है कि ऐसे और कितने इंस्टीट्यूशंस होने चाहिए हमारे कंट्री में, हमारे कंट्री में कितनी नीड है, कितनी पॉपुलेशन है। आप अभी भी जहां आपने शुरू किया था आप वहीं पे पढ़ा रहे हैं उसी जगह, एंड 30 बच्चे ले रहे हैं, एंड आपका कुछ स्केल अप करने का प्लान है? हम सभी चीजों का जवाब, दरअसल में क्या कि हमारे केवल बड़ा कर देने से, स्केल अप कर देने से पूरी देश की हालात नहीं बदलेगी। देखिए हमारे देश में इस बात को हम लोगों को एक्सेप्ट करना चाहिए,
कि दो तरह का एजुकेशन सिस्टम आ गया है। एक जो प्रिविलेज है, पे कर सकता है, अच्छे स्कूल में पढ़ लेता है, उसके पास सारा फैसिलिटी है, तो जर्मन भी सीखता है, फ्रेंच भी सीखता है, जैपनीज भी सीखता है। एक तबका है जो गवर्नमेंट स्कूल में जाता है, वहां गवर्नमेंट स्कूल के खिड़की दरवाजे सही नहीं है, उस स्कूल के टीचर ट्रेंड नहीं है। आप लोग टीचर्स की बात कर रहे हैं, अपने स्कूलों में अच्छे टीचर्स हैं, आपके पूरे देश दुनिया में नाम है, तो वो जो गवर्नमेंट स्कूल है उसको जब तक आप लोग जैसे लोग जो सक्षम लोग हैं आसपास के गवर्नमेंट स्कूल को सपोर्ट करके उस स्कूल को मजबूत नहीं बनाइएगा, तब तक चीजें बदली नहीं जाएगी। इसलिए हम सब लोगों का काम है, ये आपका हमारा सबका काम है कि जो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ रहा है बच्चा बच्ची, उसको हम लोग कैसे सपोर्ट कर सकते हैं। कोई जरूरी नहीं सुपर 30 आपके कोई काम करने आती होगी, उनका चौथी क्लास में बच्चा पढ़ता होगा, उसको आप कभी थोड़ा जूम से पढ़ा दीजिए, कभी बुला के पढ़ा दीजिए, कोई कॉपी दे दीजिए, कोई पेन दे दीजिए, हो सके बच्चा पढ़ के IIT ना करे, क्लर्क बन जाए किसी सरकारी विभाग में, लेकिन उसका बच्चा फिर पढ़ के IIT या MIT तक जरूर चला जाएगा। तो आप एक सीढ़ी तो उसको आगे बढ़ाएंगे। दूसरी बात है, अभी तक पिछले 17-18-19 सालों से एक ही जगह पर हम लोग एक ही स्थिति में चला रहे हैं, लेकिन अभी कोरोना के बाद जो बीच में हम लोग टेस्ट ले रहे थे उसी समय कोरोना आ गया, तो हम लोगों का ब्रेक हो गया। अब हम लोग नए तरीके से नई ताकत के साथ शुरू करने वाले हैं फिर, और इसमें इस बार क्या है कि हम लोग ऑनलाइन पर भी ज्यादा जोर दे रहे। इस कोविड के माहौल में ऑनलाइन पढ़ाने का कई बार मौका मिला, तो मुझे रियलाइज हुआ कि लोग बोलते हैं कि ऑफलाइन ऑनलाइन, ऑनलाइन में कोई नहीं स्कोप है, लेकिन हम उल्टा मानते हैं कि एक पावरफुल टीचर है तो ऑनलाइन में और बढ़िया पढ़ा सकता है, उसमें और मैजिक कर सकता है। तो उसको हम लोग करने के लिए पिछले एक साल से लगातार मेहनत कर रहे हैं, तो आने वाले फ्यूचर में नेक्स्ट ईयर तक एक साल अभी से लेके अगले पक्का एक साल बाद आप देखिएगा सुपर 30 को थोड़ा एक्सपैंड करेंगे, नंबर्स ऑफ स्टूडेंट पढ़ाएंगे, लेकिन उससे भी ज्यादा हम लोग फोकस कर रहे हैं कि जो हम पढ़ा रहे हैं मैथमेटिक्स स्पेशली, उसको कोई भी देश का बच्चा तक पहुंचा रहा है, इसके लिए हम लोग प्रयास करें। पावर ऑफ ऑनलाइन इज कि कहीं पे भी कोई भी, जैसे बोल रहे हैं किसी भी देश में कोई भी बच्चा कहीं पे भी किसी भी टाइम पढ़ सकता है, सो इट्स अ वेरी वेरी पावरफुल मीडियम। सो आनंद जी, एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगी, अभी फ्लो में भी हम लोग डिजिटल लिटरेसी या ऑनलाइन ट्रेनिंग पे बहुत जोर दे रहे हैं, चारों तरफ गांव में भी कर रहे हैं ये काम, जहाँ जहाँ हमारे चैप्टर्स हैं वहाँ पे हम लोग ये स्पेसिफिकली फाइनेंशियल लिटरेसी और डिजिटल लिटरेसी पे काफ़ी काम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आई थिंक आप जो जा रहे हैं, दिस विल बी रियली रियली गुड फॉर द कंट्री एंड फॉर द स्टूडेंट्स। एक छोटा सा क्वेश्चन पूछना चाहूँगी आपसे, हम लोग में सब में एक अपनी एप्टीट्यूड है, एक यूनिक एप्टीट्यूड है, एवरी इंडिविजुअल हैज अ यूनिक एप्टीट्यूड। हम अब्दुल कलाम जी को तेंदुलकर नहीं बना सकते, हम अमिताभ बच्चन को हुसैन नहीं बना सकते, हमें हुसैन नहीं बना सकते, तो क्या ये सही है कि हम हर बच्चे को एक प्री कास्ट फॉर्म, एक प्री पहले से एक, मतलब हम आजकल क्या हो रहा है कि सब लोग एक दूसरे से ही चल रहे हैं, तो इज इट राइट टू डू दैट, या फिर हर बच्चे का अपने को एप्टीट्यूड अकाउंट में लेकर ही उनका उनकी शिक्षा पे जोर देना चाहिए? बहुत अच्छा सवाल है। सवाल क्या है कि भाई हर बच्चे में अलग अलग तरह का गुण है, अलग अलग तरह का में अलग अलग चीजों पर अलग अलग कॉन्फिडेंस है। हमारा मानना है कि जब मोहब्बत हो जाती है तो कोई भी चीजें सबसे ऊंचाई तक पहुंच जाती है। इस बात को याद रखिए, चाहे वो आपका प्रेम पढ़ाई से हो, आपका व्यापार से हो, किसी से दिल लग गया कि काम करना है तो आगे बढ़ जाता है इंसान, उसी अनुसार वो अपने आप को ढाल लेता। तो आप इस बात को एकदम मान लीजिए कि किसी को अमिताभ बच्चन आप बोले ना, अगर उनको दिल में आ जाता 20 साल 25 साल पहले कि मुझे
पेंटर बनना, उनके दिमाग में पागलपन सवार हो जाता और उठते जागते सोते गाते हमेशा उसको पेंटिंग दिखाई पड़ता, तो शायद आज बहुत बड़े पेंटर भी बन जाते। तो आपके मन में कितना जिज्ञासा है, कितनी पिपासा है, कितना आपको प्यास है, ट्रेमेंडस थर्स्ट जिसको बोलते हैं, और कितना दिन तक आप अपने आप को पॉजिटिव बनाए हुए, पॉजिटिव बनाए हुए पेशेंस रखते हैं। तो हमने देखा है दोस्तों, हमारा सारा सपना पूरा, सही बता रहे, जो चाहा जीवन में मिला, हमने सोचा कि चलो भाई ये प्रोजेक्ट को, ये टारगेट को, इस लक्ष्य को हम एक साल में पूरा करें, दो तीन चार साल हुआ, लेकिन हो गया। तो आप धैर्य बनाए रखिए, कभी बहुत बार निराशा होती है कि नहीं हम गलत फील्ड में आ गए, लगता नहीं होगा, कॉन्फिडेंस लूज होता है, आदमी घबरा जाता है, बच्चा आता है कि सर हमसे अब नहीं होगा, सब कुछ अंधेरा दिख रहा है। अरे भैया यही तो जीवन है, रात जितनी गहरी हो रही है जितनी अंधेरी हो रही है, सवेरा के तुम उतने गरीब पहुंच रहे हो, गरीब है। तो इस भाव से लगने पर कोई भी कुछ कर सकता है मेरा। Thank you so much. This was really nice. So saying that you do what you love and you love what you do, you will be successful at it. Anand ji, आपके जो students हैं Super 30 के, जो pass होके अपनी ज़िंदगी अब बिता रहे हैं, जिसको हम alumni कहेंगे आपके institution के, क्या वो वापस आते हैं? Are they in touch with you? Do they want to give back and help other students? बहुत अच्छा सवाल है ये भी। अभी सियोल जाना था हमको, कोविड का माहौल था, लेकिन वहाँ एक लेक्चर था, हमने बोल दिया हाँ पासपोर्ट के लिए, दिया वीसा के लिए कि भाई पासपोर्ट बना दो। तो चार दस दिन बाद जो ट्रेवल एजेंट था वो लौट आ दिया, नहीं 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 आपका नहीं होगा, सब अलाउड नहीं है, लोग जाना किसी को अलाउ नहीं कर रहे हैं, कोविड है, जो इनका व्यापार वहाँ पर वही जा सकते हैं लेक्चर उक्चर के लिए। हमने अपने सुपर 30 का स्टूडेंट को फोन किया जो IFS है अभी दिल्ली में, कि देखो भाई ऐसा है, हाँ सर आपको जरूर हम प्रयास करें। 24 आवर्स में उसने वीसा दिया। हमारा स्टूडेंट अभी एक बच्चे आया हमारे पास कि नौकरी लग गई सर, नौकरी लग गई, अभी बहुत अच्छी बात है भाई, गवर्नमेंट जॉब लग गया भाई। तो देखिए ना, एक हमारा मारपीट कर लिया पड़ोसी, एक मुकदमा था बहुत दिन का, नहीं सॉल्व हो रहा है, कुछ नहीं है, ऐसी अब आपसी लड़ाई थी, उसको समझौता भी हो गया, पुलिस नहीं करेक्ट कर सर्टिफिकेट बना ली। हमने अपने स्टूडेंट जो भी बोकारो में पुलिस का सुपरिटेंडेंट है, SP है, चंदन झा, बोला कि देखो भाई दूसरा जिला के SP को बोल दो, इसको दे देगा। तो सब आपस में कनेक्टेड है, एक दूसरे की मदद करता है, बच्चे जब पढ़ते रहते हैं हमारे पास अपने ग्रुप में बैच में, उनसे भी मिलने लोग आते हैं, कुछ कुछ खाने पीने का सामान किताब उताब भी लाते हैं। हम लोग तो किसी से डोनेशन लेते नहीं है, चाहे वो अंबानी साहब हो, महेंद्रा साहब हो, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी हो, मुख्यमंत्री जी, किसी से आते के कृतज्ञ नहीं है, कहीं कुछ लेक्चर दे के, कुछ पढ़ा के, कुछ टीचर्स ट्रेनिंग करके जो पैसा आता है उसी से 300 बच्चों और मेरे परिवार का खर्चा चलता है, आज तक हमने किसी से 1 रुपया चलता। This is very true, because he has been offered funding by Anand Mahindra and many others and he has not taken a penny for it. But it's so nice ki aapne ye Super 30 ki ek community banayi hai bachon ki, who are so willing to help each other and reach out. Ek baat aur batana chahenge, baat adhuri nahi rehni chahiye. Aur kya batana chahenge ki aap logon ko kya karna chahiye. Hum log hamare hum especially hum apne bare mein nahi bol rahe, hamare jaise log, हमारे जैसे लोग कब टूट जाते हैं, निराश हो जाते हैं, जब उन पर बड़े बड़े माफिया लगते हैं और हम पर मान लीजिए गोली चल जाती है, हम पर कोई अटैक हो जाता है, तो चलिए उसके लिए तो पुलिस प्रोटेक्शन है, हमारा समाज है, अगल बगल के लोग है, बचाते हैं, वो अलग बात है। लेकिन जब वैसे लोगों को बदनाम किया जाता है, केस मुकदमा में फंसाया जाता है, गलत पुलिस केस किया जाता है, बड़े बड़े माफिया पॉलिटिशियन रहते, उस समय वो आदमी बेचारा बहुत खराब परिस्थिति में आ जाता है। तो वैसी स्थिति में हमारे जैसे कोई भी लोग, हमारा तो नाम है, लोग पहचानते भी हैं, मुख्यमंत्री जी को भी फोन करते हैं तो बात तुरंत करते हैं, जिसका कोई नहीं उसको जरूर मदद करें।
वो बेचारा वो ही टूटता है। तो जब हमला हम पर हुआ, अभी फिल्म बन रही थी तब कई लोग बदनाम करने का प्रयास किया, कई केस किया, मुकदमा किया, उसके वही नहीं बल्कि आगे हमारे भाई पर हाईवा ट्रक चढ़ा के तमाम कठिन परिस्थितियों में, जब हमारे घर पर हमला हुआ था शुरुआती दौर में, और मुझ पर अटैक नहीं, मेरे एक नॉन टीचिंग स्टाफ पर जो इतना भयानक अटैक था कि यहाँ से यहाँ तक पेट उसका चाकू से फाड़ दो। पटना मेडिकल कॉलेज में वो जीवन मौत से संघर्ष कर रहा था, वैसी परिस्थिति में हमको लगा सुपर 30 बंद कर दो, क्योंकि सब बोल रहा था बंद कर दो यार, कुछ होता होता है नहीं, बिना मतलब का फेरा में फंसते हो, लफड़ा लेते हो। लेकिन जब डॉक्टर बोले कि मुझे ऑपरेट करना है इस बच्चे का, मुन्ना का, जिसको चाकू लगा था, हमको ब्लड चाहिए, 5-6 बोतल खून चाहिए, कहाँ से आएगा, जल्दी लगे। मेरे 300 बच्चे अपना हाथ फैलाए कि पहले मेरा ग्रुप टेस्ट करो, मेरा ग्रुप2-4% है जो समाज के जो हवा बहती है उसमें बह गया तो दूसरी बात है, ज्यादातर बच्चे अभी भी बहुत मेल कर हर देश में। एक और बात है, जर्मनी, जापान, अमेरिका, कहीं भी गए फेसबुक पर डाल दिए, शायद ऐसा नहीं हुआ है आज तक कि 2-4 बच्चा तो जरूर ही मिलने आ जाए। इससे बड़े और क्या उपलब्धि मेरी हो सकती है एक टीचर होने के नाते, तो ये बहुत अच्छा है। ये एक टीचर की ट्रू वेल्थ होती है। टीचर्स डे है 5 सितंबर को, जैसे आप जानते हैं। ये वाला जो प्रोग्राम है फ्लो ने organize this to dedicate it to the teachers of our country, because हम मानते हैं कि हमारे teachers ही true nation builders हैं हमारे country के। इस कमरे में आज teachers हैं, school leaders हैं, students हैं, students teachers बनना चाहते हैं, and all types of gurus including parents and grandparents। सबके लिए आपके क्या message है? अभी अच्छा एक और हम सवाल पूछते हैं आप लोग, सांकेतिक जवाब से भी काम चल जाएगा। आप से पूछ रही है कि कौन कौन लोग जो भी बैठे हुए फिल्म देखे हैं सुपर 30, पहले ये बताइए, हाथ उठाइए। लगभग सब देखे, ठीक है। कौन कौन लोग हैं इसमें जो फिल्म के पहले हमको जानते थे, हाथ उठाइए। उसमें भी आधे लोग जानते थे लगभग, या उससे 40% 35% लोग। तो हम ये बोल रहे हैं कि एज ए टीचर जब हमने काम शुरू किया और वो छोटा सा काम था, लेकिन धीरे धीरे लोकप्रियता बढ़ी, यहाँ भी 35% तक लोग बोल रहे कि हम पहले भी जानते थे। अभी एक मित्र के साथ गया तो बड़ा मजा आया, ऐसे सुना रहे कि कहीं वाक्य नहीं सुना। अभी दिल्ली के मॉल में थे तो दो बहुत मॉडर्न टाइप की खूबसूरत लड़की उधर से आई, प्रणाम प्रणाम नमस्कार। दोस्त बोला कि देखो भाई ऐसी लड़की भी पहचानती है तुमको, जिसको पढ़ाई से कोई वास्ता नहीं लगता। हमको भी लगा कि भाई पूछते हैं, हम पूछे अच्छा कैसे हम मुझे पहचान ले, अरे मैं नितिन की फैन हूँ। तो कई लोग ऐसे भी पहचानते हैं। दुबई गए हुए थे जस्ट फिल्म रिलीज के 6 महीना बाद, एक दो अच्छी घटना भी बता देते हैं। एक महिला मिली, प्रोग्राम खत्म हो गया, वहाँ लेक्चर था मेरा, भीड़ भाड़ हो गया, वहाँ दुबई के गवर्नमेंट लोगों के द्वारा प्रोग्राम आयोजित था। तो जब खत्म हो गया प्रोग्राम तो कोई फोटो लिया, कुछ कुछ बात करते, हम निकलते गए अपनी गाड़ी खोज रहे थे कि वो होटल जाना है। एक महिला मिली तो बोली कि चलिए हम छोड़ देते हैं, चलिए। फिर रास्ते में बात उठ करने लगी, फिर गाना सुनाने लगी। तो फिर पूछी कि अच्छा सर आपकी शादी हुई है कि नहीं, फिल्म में तो नहीं हुई है। नहीं भाई हमारे बाल बच्चे, तो लीजिए आपका होटल आ गया। बहुत घटना घटते रहती है। तो कहने का मेरा मतलब ये था, टीचर को क्या संदेश देना चाहते हैं, इस पर हम आ रहे हैं कि देखिए टीचिंग एक बहुत अच्छा काम है, उसको करिए।
और टीचर में होने में इतना मजा है जब कोई बच्चा समझता है जब फेमस हुए फिर से आगे 35% लोग जान रहे थे पहले से यहाँ, जबकि दिल्ली के लोग बाहर के लोग बिहार में तो सब जानते थे। बड़े बड़े पॉलिटिशियन आए कहे कि भाई इलेक्शन लड़ जाओ, 2014 में ही बोला कि इलेक्शन लड़ जाओ सांसद बन जाओ। अब हमारे लिए तो बड़ा मुश्किल हो गया, बहुत बड़े लीडर है, अब उनको ना कहने में भी डर लग रहा है कि बुरा मान जाएगा, हाँ कहो तो फिर भी दिक्कत की बात है। बहुत टाइम लिए, 3-4 दिन डाले, फोन करे उनका नाम इस पर हो तो क्या करे भाई, यार बहुत मुश्किल से उनको समझाओ, बार बार समझाते थे यार माहौल बना हुआ है तुम जीत जाओगे, पार्टी मजबूत है, सरकार बना ही नहीं जा रहे हो, तुम मंत्री भी बन सकते हो, सांसद तो बन जाए, सांसद बन जाते जीत भी जाते थे इलेक्शन लड़के, सांसद बन जाते तो क्या फिर आप लोग नहीं बुलाते उनको, या सांसद महोदय का क्या जरूरत थी। तो टीचर हो के जितना हम रिस्पेक्ट पाए, जितना अच्छा महसूस किया, और बच्चों को पढ़ाने में जितना कभी कभी टेंशन हो जाता है, किसी दिल से बता रहे को कि बहुत टेंशन हो गया, मन नहीं लग रहा है, कोई धमकी दे दे को तो क्लास में चले जाते हैं बच्चों को, चलो पढ़ाते पढ़ाते 2 घंटा टीचिंग का तो जवाब ही नहीं, टीचिंग से कितने की जिंदगी बदल रही है, क्या हो रहा है तो बात की बात है, अब खुद बहुत मजा आपको आएगा, बहुत अच्छा महसूस करेगा। इसलिए नए जनरेशन को सलाह देना चाहते हैं कि जरूर टीचिंग का काम करके एक बार अजमा के देखिए, अच्छा बिल्कुल ट्रू, एंड आई थिंक सारे टीचर्स इस कमरे में विल अग्री विद यू कि अब कभी भी अगर मूड डाउन हो या कुछ दुखी लगे तो क्लासरूम में जाओ एंड यू आर हैप्पी विद द चिल्ड्रन। थैंक यू आनंद जी, आई थिंक वी आर रनिंग अ बिट लेट बट वी कैन टेक मे बी अ फ्यू क्वेश्चंस फ्रॉम द ऑडियंस, एंड मे बी वी कैन टेक 2-3 क्वेश्चंस फ्रॉम द ऑडियंस। नमस्कार आनंद जी, मैं करुणा जैन एक एक्स टीचर हूँ, फैमिली इश्यूज की वजह से मैंने टीचिंग छोड़ा, और अभी अभी जो आपने बोला बहुत सही बोला, जब कभी सुबह सुबह स्कूल से घर से निकलते थे मेड नहीं आई, काम बहुत करके जाना हो रहा है कुछ चीज़ें, और क्लास में जाते सब भूल जाते थे, और वो सच्चा बिग जॉय। अब मैं क्वेश्चन पे आती हूँ, क्वेश्चन एक रिक्वेस्ट है, आपने बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कि एक आर्थिक रूप से पिछड़े हुए बच्चों को ट्रेनिंग दे रहे हैं, बट मैं एक बताना चाहूँगी कि दिल्ली में बहुत सारे हम लोग ऐसे देखते हैं जो कहने को तो मिडिल क्लास हैं, पेरेंट्स बहुत ज़्यादा कोशिश करके अपने बच्चों को कोचिंग दिलवा रहे हैं, ट्रेनिंग दिलवा रहे हैं, लेकिन सब तो IIT नहीं कर पाते, फिर भी अगर प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस की तरह वो जाते हैं तो करोड़ों की फीस देने के उनके पास पैसे नहीं होते, और सुपर 30 वो अटेंड नहीं कर सकते, तो उनके लिए मेरी बहुत बड़ी रिक्वेस्ट है, जो आपने ऑनलाइन बोला वो तो है ही अच्छा, मेरा बहुत होपफुल होंगे उनको इससे हेल्प मिल पाएगी, क्योंकि मैं अपने आसपास बहुत सारे एस्पिरेंट बच्चों को देख चुकी हूँ जो कुछ तो अपने मैं बोलूँगी फैसिलिटी तो है रिजर्वेशन कोटा की, बट एक बैकड्रॉप भी है उन बच्चों के लिए जो 95% आने के बाद भी अच्छा इंस्टीट्यूट नहीं मिलता है, और उसका साथ का स्कूल का बच्चा 45% पे सेम पे चला जाता है, तो उस बच्चे के लिए सेटबैक है, समाज के लिए तो अच्छा है, तो ऐसे में अगर आप कुछ ये ऑनलाइन कोचिंग उन बच्चों को दे पाए और उन बच्चों को कुछ फायदा मिल पाए तो ये बहुत बहुत बड़ी ब्लेसिंग उनकी तरफ से भी आपके लिए भी होगी और समाज के लिए भी होगी। बहुत बहुत धन्यवाद, हम प्रयास कर रहे हैं आप लोगों का भी साथ लेने जरूरत पर इसको आगे बढ़ाएं। सी लेडीज कैन यू जस्ट कीप टू द क्वेश्चन एंड नॉट स्टेटमेंट्स प्लीज। थैंक यू सो मच, बहुत ज़्यादा शुक्राना है कि वो श्लोक याद आ रहा है कि गुरु गोविंद दो खड़े काकिला गुपाए, तो बलिहारी गुरु आपने गोविंद भी मिलाए, तो टीचर्स से बढ़ के रियली कोई भी नहीं है हमारे लिए पूज्य। आपके सेंटर में अब आपके टीचर्स ट्रेनिंग के अंडर आपका 30 का ही प्रोग्राम है कि अभी बहुत ज़्यादा बच्चे आप ले रहे हैं? अभी 30 ही चल रहा है, इसको अब जो नया कोरोना के बाद कोविड के बाद चलाने जा रहे, उस पर हम लोग विचार कर रहे हैं कि कितना ज्यादा से ज्यादा बच्चों को 100 के आसपास रख सकते हैं। थैंक यू। बोलिए रितु। नमस्कार, मैंने आपका जब आपकी मूवी आ गई थी उससे पहले मैंने आपका इंटरव्यू पढ़ा था कि आपने लिखा था सारे पेरेंट्स अपने बच्चों को सक्सेसफुल बनाना चाहते बट टीचर बहुत कम बनाना चाहते, तो आप ये चाहते थे कि इस मूवी से लोग प्रेरणा लें और बच्चों को टीचर बनाएं, तो कितना चेंज आया क्योंकि आज भी
सबका यही है कि इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, पर टीचर बहुत कम बने होंगे। देखिए कुछ पे तो चेंज आता है, लेकिन फिल्म का या कोई मोटिवेशनल बात का कितना देर तक असर उसके माइंड पर रहता है, बहुत चीजों पर डिपेंड करता है। तो कोई हम लोग कोई मोटिवेशनल बात सुनते हैं, सोचते हैं कि अच्छा अपनी जिंदगी बदल देंगे, कल से सुबह उठेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, तो पढ़ाई करेंगे, कुछ भी हम लोग सोचते हैं, लेकिन हो सके कितना उसके लिए बात इम्पोर्टेंट इस पर डिपेंड करता है। तो बहुत लोग इसको सीरियस लिए, उनके माता पिता समझे तो ठीक है, कुछ लोग तो बनेंगे ही, लेकिन अभी भी जरूरत इस बात की है कि अच्छे टीचर हमारे देश में रहे जो दिल से लोगों को पढ़े। नमस्कार सर, आपने कहा कि 510 के आसपास बच्चे अभी तक निकल चुके हैं और 422 के आसपास आईटीज में थे। मेरा सिर्फ एक ही सवाल है, एक आनंद कुमार, एक और आनंद कुमार क्यों नहीं प्रोड्यूस कर पा रहा अभी? आप बढ़िया आनंद कुमार से जाके बने, हम आपके साथ हैं, हम क्या किसी को रोक रहे नहीं, बोला क्या नहीं कि बनने की जो चाहत है वो ललक है, बहुत चीजों पर डिपेंड करती है। सच्चाई ये है, हर आदमी के परिवार में वैसी घटना घट जाए, हर को कैम्ब्रिज से एडमिशन आए नहीं जा पाए, बहुत मुश्किल है। काबिले तारीफ बात होती है कि कोई आदमी बिना कोई घटना घटे आगे बढ़ता है। तो हमसे भी बहुत अच्छे अच्छे लोग काम करने वाले आज भी देश में, हम लोग उनको जान नहीं रहे, अलग अलग तरीके से अलग अलग जगहों पर हैं। तो समय आएगा आने वाले टाइम पे, आप कुछ लोगों को और जानिएगा, आप लोग जैसे नौजवान साथी भी अच्छा काम करे, हमारी शुभकामनाएं। थैंक यू। आपकी जो स्टोरी है इतनी इंस्पिरेशनल वैसे थी, और आज आपकी जो ये प्रेजेंटेशन है इससे तो बहुत ही ज़्यादा इंस्पिरेशन बढ़ गया है। आई एम अ फॉर्मर एजुकेशनिस्ट, तो मैं बिल्कुल रिलेट कर पा रही थी। मेरा क्वेश्चन ये है कि आपने बताया कि आपने रिफ्यूज़ किया ऑल काइंड्स ऑफ फाइनेंशियल सपोर्ट, इसके पीछे क्या राज है? इज देयर सम कन्विक्शन या कोई ऐसा आपको लगता है कि जिस तरीके से आप चला रहे हैं उस पे कोई हावी हो जाए, कोई रीजन तो पक्का हो? देखिए बहुत बार तो ऐसे लोग भी हमारे पास आए जो कहे कि हम डोनेट करेंगे, प्लीज हाथ जोड़ के मेरा नाम मत बताइए, ऐसे भी अच्छे लोग बनते हैं। बावजूद इसके क्यों नहीं लेते, उसके मेन वजह दो है। पहली बात है कि भाई चल रहा है तो चला रहे भाई अपने ही लेवल से। दूसरी बात क्या है जो कि बिहार जैसे जगहों पे जहाँ पॉलिटिक्स बहुत है, 10 रुपए का भी खर्चा हमसे मिस्टेक से दूसरे मद में हो गया गलत, और कोई आदमी उस पर आवाज उठा दिया तो हम बिना मतलब का परेशानी में फंस जाएंगे। सरकार कई बार निमंत्रण दी कि आइए हमारा फंड लीजिए चलाइए, ये दुर्भाग्य है सरकार का। आप लोग के सामने बोलते कि बहुत कम लोग हैं जो फंड लेके सही में चला रहे, अच्छा लोग भाग जाते क्योंकि इतना कॉम्प्लिकेशन में फंस के अपना मेंटल पीस को खोना नहीं चाहिए। इसलिए चलो चल रहा है, आप लोग का आशीर्वाद है। नमस्ते, मेरा क्वेश्चन बहुत सिंपल है क्योंकि हम लोग सब यहाँ पे एडल्ट्स हैं। मेरा नाम मनिका शर्मा है, मैं श्रीराम स्कूल से हूँ। मुझे लगता है कि जो आपने बातें की उसमें इतने वैल्यूज थे और इतनी सीख थी कि मुझे लगता है कि अगर आप यंग बच्चों को 15, 16, 17, 18 साल के बच्चों को एड्रेस करें तो उनका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस बहुत अच्छा होगा। मैं आशा करती हूँ कि कभी ये मौका मिले कि आप बच्चों से बात करें जहाँ टीचर्स भी सारी शामिल हों, क्योंकि बहुत चीज़ें आपने आज छेड़ी हैं जिसमें मैथ्स मैथमेटिक्स जैसे वासवी जी ने भी कहा। तो मैं आशा करती हूँ कि हमको मौका मिले कि आप आए और बच्चे आपकी बातें सुने। एंड फ्लो का बहुत शुक्रिया टीचर्स डे के मौके पे हम लोगों को बुलाया, निमंत्रण किया, क्योंकि हम लोग सब कुछ ना कुछ वापस लेके जाएंगे और अपने टीचर्स को शायद थोड़ा सा इम्पैक्ट कर। बहुत अच्छा लगा आपने इतने भावना के साथ बातों की बातें रखी हमारे सामने। जरूर मौका मिलेगा कि आप लोग भी बुलाइएगा तो आएंगे, बच्चों से बातचीत करेंगे। और हम चाहते हैं कि एक सवाल बच गया है, आप पूछ रही थी शायद, पूछ ही लीजिए। सवाल बोलते ना,
लोग हीरोज बहुत मानते हैं, आई लव बॉलीवुड, बट सर मैं 4 साल से फिकी फ्लो की लाइफ मेंबर हूँ, आज पहली बार आई हूँ बिकॉज यू आर माई रियल हीरो एंड आई टेल यू आपसे इंस्पायर होकर सर आई रेड अबाउट यू और मूवी बाद में आई 5 सितंबर के दिन 2020 में मैंने पढ़ाना शुरू किया था ऑनलाइन जूम पे, सनबीम मुगलसराय स्कूल है वाराणसी में, 500 बच्चे सर जूम कॉल पे आते थे और मैजिक किताब पढ़ाती थी मैं सिर्फ और मैनिफेस्टेशन। सर जब आपने बोला ना वो बच्चे बोलते हैं कि मैम आपकी वजह से हम IIT में पहुंच गए या हमने यहाँ एडमिशन ले लिया, वो सर यहाँ लगता है बिजनेस करके मज़ा आता है मुझे, पर जो ये सेवा भाव बच्चों को पढ़ाती है ना सर, दैट्स बिकॉज ऑफ यू, सो थैंक यू फॉर बीइंग सो मैजिकल। आपने मिशन से कभी नहीं हटे। In a family where a child studies, everyone's lives get better, not just for him or her, but for future generations to come. The Super 30 program is creating geniuses, not just 30 at a time, but changing lives thousands at a time. And we salute you for that. Since this session is about education, teachers, Vidya, Teachers Day, how about a little homework for all of us? There was a song in the Super 30 movie called Question Mark. Usme lines hain, sawalon ke bina ye zindagi hai dark. Bulb ki tarah jala de ye question mark. So the homework for all of us is to keep finding our own question mark. Keep our curiosity alive. Learn new things every day. Grow from each experience. Find inspiration around us and always, always keep questioning. Thank you so much, and you have been a wonderful classroom. Now I'd like to request Vice President Flo Joyashri Das Verma to give us the vote of thanks. Anand ji, that was such an enthralling session. Dubara student banne ka, you know, having the interest to be a student again, and you as my maths teacher. I mean, I did advance maths, but never did I understand and do it. It was all for the marks that, you know, we had to study the subject of maths. And I think that a lot of teachers and educators and the students here, I think it must have been equally motivating to each and every one of you. I read somewhere, and I quote, "No matter what challenges, adversities you face in life, that you can overcome them. And once you overcome those adversities, use your story, your testimony to others, to help others get through their storm." These words resonate very strongly today as I heard the story behind Super 30 from the man who created it. Thank you so much for being here today. And friends, I think all of you will identify with this story and how motivating it has been for really all of us. And each one of us, you know, wanting to be a student again and wanting a teacher like, you know, Anand ji, you know, guiding us again. So I must say the man behind Super 30 is no less than Superman himself. On behalf of Flo and myself, I would like to take this opportunity to thank Anand ji for being with us and addressing us. Our very own past president and educationist Vasvi Balotram added her experience, expertise and panache to the interaction. You were very good. And Jayanti ji, I think your questions were very apt and just to the point, which made it all the better. And thank you for steering the conversation so brilliantly. I thank past president Dangwala ji and the GB members and all our guests for being here. And thank you to our sponsors for the year 2020-23. Platinum sponsors KEI Wires and Cable, GHCL, associate sponsor RPNOX and Ahuja Sons. Thank you everyone for joining. And for some group photographs now, we request the presidium and the PPs to please come up, the secretariat and the GB members.
And after that, we'd like everyone to join us. I would also like to thank Meera Goyal ji, IIT member, for part sponsoring the program today. Thank you so much, Meera ji, for coming forward and helping us. Can we have the photographs? Excuse me, sir. Sir. Anand sir, the students from there. Can I have the GB members, please? I'll get a photograph with the students. Don't worry. Actually, we have some questions for Anand sir. He could help us with our preparation. Yeah. So, sure. Maybe over tea. Okay. Any other GB members? Join. Would the students like to come and take a photograph with Anand sir? Sir, could students aapke sath photo khichwana cha rahe hain? Uski shan madhur lawyer ko